एक साहब थे काफी अमीर थे अपना बंगला भी था अपनी गाड़ी भी थी अल्लाह पाक ने बहुत दिया था शाम को घर आए बच्चों के साथ वक्त गुजारा खाना खाया और उसके बाद अपने बिस्तर पर लेट गए रात हो गई थी बड़ा नरम बिस्तर था ठंडा कमरा था मगर करवट बदलते जा रहे थे नींद नहीं आ रही थी अब नींद भी अल्लाह पाक की नेमत है जिसको आ जाए लोग इसकी भी कदर नहीं करते पूछो उससे जिसको नींद नहीं आती काफ़ी देर तक करवट बदलने लगा कि पता नहीं क्यों वहाँ नींद नहीं आ रही चलो आज थोड़ी सी फ्रेश एयर लेता हूँ शायद नींद आ जाए घर से बाहर निकले गाड़ी स्टार्ट की और आगे चलते रहे और घूमने लगे गलियों में अचानक एक मस्जिद नज़र आई और मस्जिद का दरवाज़ा खुला नज़र आया कहा चलो यार ऐसे ही घूम रहा हूँ ज़रा मस्जिद के अंदर चला जाता हूँ वज़ू करके कुछ दो रकत नफल पढ़ लेता हूँ मस्जिद के बाहर गाड़ी पार्क की वज़ू किया मस्जिद के अंदर दाखिल हुए तो जैसे ही मस्जिद के अंदर गए तो पूरी मस्जिद खाली मगर हल्की हल्की कहीं से रोने की आवाज़ आ रही रात को इस वक्त कौन है मस्जिद में और क्यों रो रहा है तो देखा कि एक कोने में एक गरीब आदमी अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए रो रहा है और रोते रोते अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर रहा है कि अल्लाह मेरी बेटी बीमार है डॉक्टर ने ऑपरेशन का कहा है मुझ गरीब के पास पैसे नहीं है कहाँ से लाऊं ए रब करीब तू ही इसबाब बनाने वाला है मिज गरीब की हालत जार पर रहम फरमा उस अमीर शख्स को समझ आ गया मुझे नींद क्यों नहीं आ रही थी मुझे कहीं भेजा गया है मैं ढूंढते-ढूंढते इसी के लिए आया हूं अल्लाह अकबर वो ग़रीब के पास गया जेब में जितनी रकम थी निकाल कर उसके पेश कर दी कि भाई ये ले लो और मेरा ये कार्ड भी रख लो कभी भी ज़रूरत पड़े तो मुझसे बात कर लेना उस गरीब शख्स भी कैसा खुददार था उसने कार्ड वापस दिया कब मुझे एड्रेस की ज़रूरत नहीं है मेरे पास एक एड्रेस मौजूद है तो कौन सा एड्रेस मौजूद है बोला ये एड्रेस है ना अल्लाह की बारगाह में आया उसने तुम्हें भेज दिया जब दोबारा जरूरत पड़ेगी तो भी इसी के बारगाह में आ जाऊंगा हैं सारे दरवाजे बंद हो जाए मेरे करीम का दरवाजा खुला होता है हमारा प्रॉब्लम है हम जाते ही नहीं उसके पास है अच्छा अपना एक छोटा सा टेस्ट ले लो ना ताकि अंदाजा हो जाएगा आपको कभी भी आपको बीमारी हो पेट में दर्द हो सर में दर्द हो पाओ में दर्द हो चोट लग जाए पहले कौन याद आता है डॉक्टर है डॉक्टर के पास चलो यार बड़ा दर्द है किसी को मालूम करो कैसे इलाज होगा दवाई मैं नहीं कहता डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए लेकिन पहले हमें अल्लाह याद आना चाहिए अल्लाह तो शिफा देने वाला है कर्म कर दे मालिक कारोबार में नुकसान हुआ फैमिली में प्रॉब्लम हुआ व्हाट एवर प्रॉब्लम सबसे पहले हमें एक दुनिया वाले सोर्स हैं वकील पुलिस ये याद आते हैं होना यह चाहिए कि हमें खाली के असबाब की ये तरफ लॉ लगानी चाहिए पहले अल्लाह करीम को पुकारना चाहिए असबाब इख्तियार करना मना नहीं मगर असबाब के चक्कर में इस दुनिया के चक्कर में हम भूल गए उसे कि जो हल करने वाला है जो मुश्किलें दूर करने वाला है जो औलाद देने वाला है जो मुसीबत टालने वाला है उसकी तरफ जाते ही नहीं है पूरा पूरा दिन दफ्तरों के धक्के खाते हैं मगर दो रकत पढ़कर उसकी बारगाह में सर नहीं झुकाते